हाय फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में ट्यूसिन DMR सिरप के विषय पर जानकारी देने वाले हैं। इस सिरप को कौन सी कंपनी बनाती है, इस सिरप में कौन से कंटेंट्स मिले हुए होते हैं, इस सिरप के क्या उपयोग होते हैं, इस सिरप के क्या डोज होते हैं आदि विषयों पर आज की वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। फ्रेंड, यदि आप मेरे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें आने वाली नॉलेज की बेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस सिरप को कंपनी 100 ml की सिरप में बनाती है। इसका मूल्य 99 रुपये 20 पैसे होता है। इस सिरप को सिनचेम प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाती है, जो कि एक अच्छी कंपनी होती है। इस सिरप में निम्न कंटेंट्स मिले हुए होते हैं, जिसमें पहला कंटेंट्स है डेक्सट्रोमेथोर्फान हाइड्रोक्लोराइड एवं दूसरा कंटेंट्स है सिट्रीजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड एवं तीसरा कंटेंट्स है फिनिलेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड, चौथा कंटेंट्स है एमरोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड, पांचवा कंटेंट्स है ग्वाइफेनेसिन, छठवां कंटेंट्स है सोडियम सिटारेट। फ्रेंड, मेनली ये 6 कंटेंट्स से मिलकर बनी बेस्ट खांसी की सिरप होती है। इस सिरप को डॉक्टर की सलाह पर ही उपयोग किया जाता है। फ्रेंड, इस ट्यूसिन DMR सिरप को निम्न बीमारियों के लिए उपयोग में लाया जाता है। खांसी के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। यदि आपको बलगम वाली खांसी है तो उसके लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। एलर्जी वाली खांसी से राहत पाने के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। एलर्जी वाली खांसी को कंट्रोल करने के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। सूखी खांसी के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। यदि सर्दी खांसी है तो उस समय भी इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। बहती नाक है तो उस समय भी इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। फ्रेंड, मेरे लिए सूखी खांसी के लिए एवं गीली खांसी के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। खांसी यदि एलर्जिक वाली खांसी है एवं लगातार खांसी आ रही है तो उससे राहत पाने के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। फ्रेंड, इस प्रकार इस सिरप के बेस्ट उपयोग होते हैं। इस सिरप के क्या डोज होते हैं? इस सिरप को अपने डॉक्टर की सलाह पर 5 ml से लेकर 10 ml दिन में 2 बार तक उपयोग किया जा सकता है। इस प्रकार इस सिरप के डोज होते हैं। इस सिरप के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। कब्ज रहना साइड इफ़ेक्ट है, दस्त लगना साइड इफ़ेक्ट है, पेशाब में गड़बड़ी होना साइड इफ़ेक्ट है, सीने में जलन होना साइड इफ़ेक्ट है, उल्टी आना साइड इफ़ेक्ट है, मितली आना साइड इफ़ेक्ट है, त्वचा पर चकत्ते साइड इफ़ेक्ट है, सिर में दर्द होना साइड इफ़ेक्ट है, थकान रहना साइड इफ़ेक्ट है, चक्कर आना साइड इफ़ेक्ट है, बेचैनी साइड इफ़ेक्ट है, पेट में दर्द साइड इफ़ेक्ट है, जोड़ों में दर्द होना साइड इफ़ेक्ट है। फ्रेंड, इस प्रकार के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इस सिरप के कुछ इंटरेक्शन है। एमोक्सिलिन मेडिसिन के साथ ट्यूसिन सिरप का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। सेफुरोक्सिन मेडिसिन के साथ ट्यूसिन सिरप का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। एरिथ्रोमाइसिन मेडिसिन के साथ ट्यूसिन सिरप का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। टिप्टोमर मेडिसिन के साथ ट्यूसिन सिरप का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। फ्रेंड, इस प्रकार के कुछ इंटरेक्शन हो सकते हैं। इस सिरप की कुछ सावधानी है। यदि रक्तस्राव की स्थिति है तो इस सिरप का उपयोग ना करें। यदि गुर्दे संबंधित प्रॉब्लम है तो इस सिरप का उपयोग ना करें। यदि लीवर रोग है तो इस सिरप का उपयोग ना करें। डिप्रेशन की बीमारी है तो इस सिरप का उपयोग ना करें। दमा की बीमारी है तो इस सिरप का उपयोग ना करें।
पार्किंसन डिजीज है तो इस सिरप का उपयोग ना करें। हृदय रोग है तो इस सिरप का उपयोग ना करें। थायराइड की प्रॉब्लम है तो इस सिरप का उपयोग ना करें। फ्रेंड, इस प्रकार की कुछ सावधानी हो सकती है। फ्रेंड, यदि इस दौरान आपके कोई कमेंट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखें। आज की वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद।